चिलिकार आरंभ होईछि देशी विदेशी पक्षी गणना कार्य। गोटे दिन में सर पक्षी गणना कार्य सकाळ 6 दिन 12टा पर्यंत आज पक्षी गणना चलता बेले चिलिका वन्यप्राणी डिविजन 5टी रेंज यथा टांगी, बालुंगा, सातपड़ा, नुआपड़ा, रंभा चिलिका एरिया पक्षी संख्या गणना करुछंती गणनाकारी टीम। 130 जन गणनाकारी को नहीं गठन होईछि 21टी टीम। चिलिका जल और स्थल भागरे थिबा पक्षी को गणना करा जाउछि। अवसर प्राप्त जंगल विभाग अधिकारी, सीडीए कर्मचारी, ओयूएटी अध्यापक, प्रोफेसर एवं छात्र छात्री, अण सरकारी संस्था तथा एनजीओ, टूरिस्ट गाइड एवं वन्यप्राणी विभाग कर्मचारी माने एही पक्षी गणना कार्य में सामिल होइछंती। एपरिक बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री ऑफ सोसाइटी वरिष्ठ गवेषक विशेषज्ञ माने एही गणना कार्य में नियोजित होइछंती। सेहीपरि 18टी डंगा एही पक्षी गणना कार्य में नियोजित होइछंती। पक्षी गणना समय चिलिका मध्यकू पर्यटक बारण एवं पक्षी रहुतिबा स्थान मानकरे माछ धरा डंगा चलाचल उपरे रोक लगाइछंती वन्यप्राणी विभाग। चेयरमैन वाइल्ड नंदकिशोर भुजबड़, वाइस चेयरमैन वाइल्ड कौन कहिबे चिलिकार जो पक्षी गणना नहीं कोन आशा करथि? चिलिकार तो आज प्रत्येक वर्ष पक्षी गणना हुए, ए वर्ष भी पक्षी गणना होछि। से अनुसार डिपार्टमेंट सब अनेक ग्रुप कराई चढ़ी देखिया पे कौन स्पेसीस अच्छा कौन ना फेरला जना पड़े प्रकृति कौन अच्छा किंतु जहाँ आशा कर क्लाइमेट चेंज कि अन्य कौन कारण टिके संख्या टिके आम जहाँ देखु आखि टे कम देखा किंतु देखला पर जना पड़े एक्चुअल फिगरटा कौन। खास करी बाइनाकुलर वन्यप्राणी विभाग बार्ड्स बुक एवं अन्य टेक्नोलोजी जंत्रांश माध्यम गणना हेब। चलित वर्ष समग्र चिलिका को केते संख्यक देशी विदेशी पक्षी आगमन होईछि एवं केते प्रजातिर पक्षी समागम होईछि गत वर्ष तुलन में चलित वर्ष चिलिकार पक्षी संख्या बढ़ी ना कमी ताहार टेक्निक हिसाब करिब चिलिका वन्यप्राणी विभाग। धनेश्वर विधार, परिवेश प्रेमी, खोर्धा। कौन कहिबे चिलिकार आज पक्षी गणना होछि, आपण मते शामिल है टीम लीडर रहिछंती। पक्षी गणना केते समय चलिबो कोन आशा रखि? ये पक्षी गणना वर्तमान सकाळ आरंभ हो जाइछि एवं 12टा दिन 12टा पर्यंत चलिबो एवं टांगी रेंज 8टी टीम रे गठन करा जाइछि। 8टी टीम भितर आमे 10 नंबर टीम रे अछु एवं उभय ब्लॉक एवं एस्टिमेशन पद्धति रे गणना करा जिवो एवं एस्टिमेट पद्धति रे हमको बाइनाकुलर एवं फोटोग्राफी माध्यम रे परिकल्पना करिया पई कहुई आम तारी माध्यम आज पक्षी गणना कर गत वर्ष अपेक्षा चलित वर्ष अधिक संख्यक स्पेसीस रही आशा करुचु। टांगीरू विजय बाहुबलेन्द्र रिपोर्ट, रिपोर्टर्स टुडे।